आज बंदर गेंडे से डरकर भाग रहा होता है। फिर जिराफ गेंडे को देखता है तो जिराफ भी भाग जाता है और हाथी एक केले के पेड़ के नीचे छुप जाता है। और फिर बंदर एक पेंट को ख़राब कर देता है और पेड़ पर जाकर के चढ़ जाता है और फिर वहाँ पर भी गेंडा आ जाता है। फिर बंदर बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और पेड़ से गिर जाता है। फिर वहाँ पर जिराफ झाड़ियों के पीछे छुपा रहता है तो गेंडा आ जाता है। फिर वहाँ से जिराफ भी भागने लगता है। फिर बंदर आकर के चिंटू के घर में घुस जाता है। चिंटू बंदर पर गुस्सा करता है तो बंदर फिर से वहाँ भागने लगता है। फिर हाथी और बंदर जिराफ तीनों के तीनों एक साथ भी भागने लगते हैं और फिर आगे जाकर के उनको एक पहाड़ मिल जाता है और उनके पीछे पीछे गेंडा आने ही वाला होता है। आगे क्या हुआ वीडियो में देखने से पहले आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक कर दो और दूसरे देश से हो कमेंट कर दो। फिर गेंडा बंदर और हाथी और जिराफ के साथ दोस्ती कर लेता है।